अगर बच्चों या बुजुर्गों को खांसी के साथ कफ आए और ज़्यादा आए तो एक प्याज का रस निकाल लें, जूस निकाल लें, ऑनियन जूस, केवल एक प्याज का, और उसमें स्वाद के अनुसार चीनी, अगर चीनी नहीं मिलती है तो गुड़ मिला लें, और अगर एडल्ट है, कोई बड़ा व्यक्ति है, तो उसके लिए सुबह दोपहर शाम 3 बार, और बच्चा है तो चौथाई प्याज का रस, केवल चौथाई प्याज का रस में चीनी मिलाकर सुबह दोपहर शाम पिला देंगे तो 1 दिन के अंदर ही बहुत असर पड़ेगा। अगर आप चाहें तो एडल्ट लोग 3 दिन तक ये प्रयोग कर सकते हैं और बच्चे भी 3 दिन तक इसका प्रयोग कर सकते हैं। बहुत सीधा साधा सरल उपाय बताया है, तो एक बार फिर बता देता हूँ। 1 प्याज का रस स्वाद के अनुसार चीनी मिलाकर एडल्ट लें, वयस्क लें, बड़े लोग लें, और छोटे बच्चे हैं तो चौथाई प्याज का रस निकालकर 1 चम्मच निकलेगा, उसमें थोड़ी सी चीनी मिलाकर सुबह दोपहर शाम 1 से 3 दिन तक लेंगे तो भयंकर से भयंकर खांसी जो हो रही है और उसमें कफ आ रहा है, ठीक हो जाएगा। तो मित्रों, मैंने एक सीधा साधा सरल उपाय बताया है, इसको करके इसका फ़ायदा लें। मेरे कुशवाहा आयुर्वेद वाटिका को सब्सक्राइब करें और लाइक करें और शेयर भी किया करें। इसी के साथ नमस्कार। नेत्रपाल दुर्गादास कुशवाहा, कल्याण।